दिया। ये 2 घंटे के अंदर हमने 2 पड़िन मार लिए। एक ये है, ये देखिए आप छोटा, ये एक घुमा ले तो। एक 4 किलो का है। यूं यूं अरे यूं हाथ देख मेरा यूं साइज नाप लीजिए। खाली पानी में हमें पीट दिया, नहीं तो पड़िन तो माशाल्लाह और मारते हम। पानी और सर्दी बहुत तेज है यहाँ पर। जो टीम आए तो थोड़ा और लपेट के लाए सामान। और एक पड़िन ये है, आप इसको भी देखिए। ठीक है, पे बैठते ही नहीं बन दिया था, बड़ी मशक्कत उसे मारा। हाँ बोलो। वो तो बस हमें पानी ने पीट दिया, नहीं तो आज भी ताले तो हमने खोल लिया था, चाबी लेके आए थे। ताला खोल के 2 घंटे के अंदर 2 निकाल लिए हमने। अगर रात भर खेलते तो हम क्या करते। ये 2 घंटे की मेहनत। तो पानी बहुत तेज अभी भी गिर रहा फुरफुर होके, और सर्दी भी काफी तेज पड़ रही है। बहुत मेहनत से मारा हम लोगों ने ये पड़िन। ये बच्चा पार्टी टीम है, ये ख्वार टीम नहीं है। मेहनत करके मारती है। और ये जंग लगे तालों के नहीं निकालते। ये तालों के अंदर आयल पानी सब देना पड़ता है। लोगों के तालों में तो जंग लग गए। हमारे देखिए आप, इतना बड़ा मान लिया हमने। ये हमारी पूरी टीम आ गई है, ये आप देख सकते हैं। ज्यादा तुम पागल रखे थे कम लगे तुमने खाना का प्लान किसने कर दिया। तुम्हारी ताला की जरूरत है, तुम पता है इन लोगों का ताला खोलना ताला खोलना नहीं है इन लोगों का। इस चक्कर में तुम बहाना मार दिया, मतलब वो छुट्टी कर लो भैया आज अगले संडे का बंद। मतलब चुपचाप से संडे से पहले जाके ताला खोल जाएंगे अपन होता के ले आके, है ना। हमारी बात तुम्हारी चालाकी में। अब आपसे गुजारिश है, आप जब आए तो छतरी लेकर आए। पानी बहुत खराब गिर रहा है। अगर पानी नहीं गिर रहा होता तो और पड़े हम मान लेते। उबाल तो बहुत काफी ज्यादा उबाल हो रहा है। ठीक है, बहुत बड़ा जंग लगा हुआ ताला नहीं है ये प्योर ताले के पड़ी। घी ला देते हैं उस तालों के अंदर हम लोग। बहुत क्या नाम है, हम लोगों ने क्या है ताले को पूरा आयल दिया है, तो ताला खुला है, तो ताला खुलता नहीं। और चाबी जाऊ के पास ही ताली थी। ये जोड़ है, ये नर है, ये मादा है। अभी इसके बच्चे अपन ने छोड़ दिए यहीं पर ही, वो भी निकाल लेंगे। चलो अभी जाओ।